क्या आपका नंबर मिलेगा? अबे हट यहाँ से। और भाई करवा ली अपनी बेइज्जती? अरे इसमें बेइज्जती की क्या बात है, अगर दम है तो तू ही लेके दिखा। अरे सुनो ना, शक्ल देखी है अपनी, हाथी कहीं के। इसने मुझे हाथी कहा, चाहे आज इसका पीछा ही क्यों न करना पड़े, लेकिन आज तो इसका नंबर लेके ही रहूंगा। अरे बाप रे, ये नंबर लेने के चक्कर में तो आज मेरी कमर टूट गई। अरे ये उधर कहाँ जा रही है? एक काम करता हूँ, इसे सीटी बजा के इम्प्रेस करता हूँ। अबे यार, ये हाथी तो पूरा खेल बिगाड़ दिया।